एंड भाई लोगों लकड़ियाँ थी वो यहाँ पर गट्ठी हो चुकी है। एंड भैया मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। एंड भाई लोगों अपन लोग जाते हैं उधर की ओर के पास, क्या सीन बनता है क्या नहीं बनता। एंड भाई लोगों कितना पानी इकट्ठा हुआ है वो भी हम लोग दिखाएंगे आपको। एंड भैया मिलते हैं नदी के पास मेरी। एंड भाई लोग यहाँ पर पानी काफ़ी इकट्ठा हो चुका है। एंड भाई मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। एंड भाई लोग को अपन लोग लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं। एंड भाई आज ना बारिश का माहौल भी इकट्ठा होने लगा है, तो भाई लोग बरसात आने का काफ़ी चांस रहता है। बट क्या सीन होता है, एंड भाई ना उधर की ओर से बरसात आने वाला है, तो अपन लोग जल्दी जल्दी से जाते हैं घर। भाई लोग प्यारे नज़ारे के साथ हम लोग ब्लॉग को भी एंड करते हैं। तो थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड कमेंट करने के आई लव यू लिख देना मेरी जान। एंड भाई मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत मेरी जान।